राजस्थान के सीकर जिले से एक चौंकाने वाली खबर सामने आई है। खोरी ब्राह्मणान गांव में निशुल्क दवा योजना के तहत बच्चों को खांसी की सिरप दी जा रही थी। इसी सिरप के सेवन के बाद 5 साल का मासूम रात में सोया और सुबह कभी उठ नहीं पाया। उसे अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। वहीं भरतपुर जिले में इसी सिरप से 3 वर्षीय गगन की तबीयत बिगड़ी और वह अब जयपुर के जे.के. लोन अस्पताल में वेंटिलेटर पर जिंदगी और मौत से जूझ रहा है। हैरानी की बात यह है कि बयाना CHC प्रभारी डॉक्टर ने भी यही सिरप पिया और उनकी तबीयत भी बिगड़ गई। आशंका जताई जा रही है कि सिरप के एक बैच में गड़बड़ी है। सरकार ने तुरंत जांच शुरू कर दी है और उस बैच की आपूर्ति रोक दी गई है।